रहीम माय व्यूअर, मैं आज आपको मटन काली मिर्च में बनाने की बेहतरीन रेसिपी बताऊंगा। मटन में ब्लैक पेपर डाल के इसको बनाने का तरीका बताऊंगा। माशाल्लाह, ये देखिए, ये मटन है 4 किलो। डाल दिया। ये लहसुन ऐड किया। हल्दी, 1 चम्मच हल्दी ऐड की है। लौंग, दालचीनी, नमक हस्बे जायका अपने इस्तेमाल करना। ये पानी डाल दिया है इसमें। ये पानी में बिल्कुल ये बन जाएगा। ज़्यादा पानी डालना, देखिए इतना पानी डाल लेना। 4 किलो गोश्त है। ये गोश्त जो है, ये हमारा पानी में जो है इतना पानी डालना। थोड़ा गोश्त जो है ये बिल्कुल थोड़ा बस पानी ऊपर आना चाहिए, ज़्यादा पानी गोश्त में नहीं डालना। ये इसी पानी में बन जाएगा। बाद में ये अदरक है, ये अदरक में मैं इसको अच्छे से मैं भूनूंगा और फिर बाद में काली मिर्च जो है वो इसमें ऐड करूंगा। थोड़ी सी बस हरी मिर्च, 2 हरी मिर्च बस इसमें डालूंगा, ज़्यादा हरी मिर्च नहीं डालूंगा, बस वो ऐड करूंगा मैं लाजमी। ये हरी मिर्च है, ये ऐड कर दिया। अभी इसके ऊपर मैं ढक्कन रख दूंगा। इसको उबलने के लिए, उबाल होने के लिए छोड़ दिया है। उबाल हो जाएगा अच्छी तरह, इसका पानी उतार के इसको मैं अच्छे से इसकी बनाई करूँगा। ये गोश्त उबाल हो गया है। अभी इसमें मैं 1 कप जो है ये ऑयल जो है ये ऐड कर दिया है। अभी इसकी मैं, ये अदरक है, ये मैं इसमें ऐड किया है। अभी अच्छे से मैं इसकी जो है ये बनाई करूँगा। ये दही है, ये मैं ऐड करूँगा। दही में काली मिर्च जो है पाउडर, ये इसमें मिक्स की है। इसमें आपने जो दादर मिर्च, लाल मिर्च, वो बिल्कुल इसमें मिक्स नहीं करनी, इसलिए इसमें काली मिर्च है। ये काली मिर्च में गोश्त भुना जाएगा। तो अगर दूसरी मिर्च इसमें ऐड करेंगे तो ये मिर्च बहुत ज़्यादा हो जाएगी। बस इसमें जो काली मिर्च है, ब्लैक पेपर, वो बस डाल के इसको अच्छे से आपने भून लेना है। अभी मैं इसकी अच्छे से जो है इसको मैं भूनूंगा। ये आल छोड़ेगा तो फिर ये गोश्त जो है ये बहुत अच्छे से ये तैयार हो जाएगा। ये काली मिर्च वाला गोश्त माशाल्लाह ये तैयार होगा। काली मिर्च और नमक में ये गोश्त अच्छे से ये तैयार होगा। ये जी माशाल्लाह मटन का गोश्त 4 किलो की रेसिपी है। ये काली मिर्च में बनाया है और ज़्यादा मसाले इसमें मैंने नहीं ऐड किए। काली मिर्च में बहुत अच्छा और बहुत टेस्ट वाला माशाल्लाह ये मटन का गोश्त बना है। अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसको टेस्ट करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत टेस्टी गोश्त तैयार हुआ है। ये भाई साहब एक का कमेंट आया हुआ था, ये आपने मटन का गोश्त कैसे भुना है। ये मटन का गोश्त बिल्कुल सेम रेसिपी है।
ऐसे आप भूनेंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा टेस्ट मिलेगा। ये जितने भी मैं मसाले ऐड किए हैं, ये मसाले हैं काली मिर्च में इसको भूनने के लिए। और दूसरी जो मेरी रेसिपी है वो सारे मसाले डाल के इसको भुना हुआ गोश्त की भी रेसिपी मेरे यूट्यूब पे है। चैनल का नाम है जायकादार पे आइए, आप अच्छी रेसिपियाँ जो है मेरी देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। माशाल्लाह जज़ाकल्लाह खैर। बहुत अच्छा गोश्त तैयार हुआ है और बहुत मज़ेदार ये गोश्त तैयार हुआ है।